हमारे साथ जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को जरूर दबाइए और पाइए अपने व अपने आसपास से जुड़ी खबरें वैभव क्रांति पर। नमस्कार, मैं हूं सतीश भूटान। इस समय डागरपाल के सबसे बड़े गांव मंडकोला में खड़े हैं। मंडकोला में आइए देखते हैं। और यहाँ रोजाना ही हुक्के की चौपाल पर पंचायत जमती है, सुबह व शाम। 12 मई को लोकसभा के चुनाव होने हैं। देखते हैं कि क्या रुख रहेगा इस गांव की चौपाल में। हमारे बीच गांव के बुजुर्ग भी हैं और युवा भी हैं। आइए उनसे जानेंगे लोकसभा के चुनाव में मूड, और ये भी जानेंगे कि आने वाले विधानसभा जो 6 महीने बाद विधानसभा के चुनाव होने हैं, क्या तैयारी है इस बार डागरपाल की। हाँ जी, नमस्कार जी। नमस्कार सर। हाँ, बैठे हो रहिए, कोई बात नहीं। हाँ, ये बताइए कि 12 मई को जो चुनाव होने हैं, क्या रुख रहेगा आपकी पार्टी यहाँ पर गांव का। हमारे जो पूर्व विधायक रामजीलाल डागर हैं, कालियाके से लेकर के और रावतपाल तक, मानपुर तक इनका अपना सिक्का चलता है जी। इन्होंने हतीन विधानसभा क्षेत्र में पहले कीहर सिंह को जिताया था। उससे पहले आपने आज़ाद इलेक्शन लड़ा, उसमें काफ़ी अहम भूमिका रही। और हमारे इलाके में लोकसभा हो या विधानसभा हो, डागर साहब का सिक्का चलता है जी, भुडेर मंडल पूरे में। मैं लोकसभा के चुनाव के मुद्दों की बात बाद में करूंगा। पहले मैं आपसे ये जानना चाहूंगा, क्योंकि पिछले चुनाव में कीहर सिंह रावत यहाँ से विधायक चुने गए थे, डागरपाल ने भी उनको समर्थन दिया था। इस बार डागरपाल की तरफ से क्या कोई तैयारी है आपकी तरफ से कि ये कैंडिडेट कौन हो सकता है। हाँ जी, अगर भाजपा ने बाबूजी रामजीलाल डागर के सपुत्र श्री प्रवीण डागर को टिकट दे दिया तो हम निश्चित तौर से कह रहे हैं टिकट विजयी रहेगी। अच्छा, इस बार के लोकसभा चुनाव में कौन से मुद्दे आपके गांव की तरफ से प्रभावी रहेंगे। हमारे जो डागर साहब कह देंगे वही मुद्दा मंजूर है। नहीं, मैं तो आपसे ये जानना चाहता हूँ कि कौन कौन से मुद्दे आपके गांव की तरफ से प्रभावी रहेंगे इस लोकसभा चुनाव में। कॉलेज है, हॉस्पिटल है। जैसे हमारे यहाँ कॉलेज है, हॉस्पिटल है, वाटर सप्लाई है, बिजली है और 28 बोर जो सैम के लिए मंजूर करें, ये सभी मुद्दा लोकसभा क्षेत्र में कामयाब रहेंगे। आइए इस बार जानते हैं, जो आपने पहला चुनाव जो मतदान किया था, आज पहले के मतदान में और इसके मतदान में क्या अंतर पाते हैं आप। इसके मैंने पहले भी कई बार बताए, और हमारी जो यहाँ हरियाणा की या बीजेपी की जो पार्टी है वही ज़्यादातर सक्सेस रहेगी। नहीं, मैं आपसे एक बात जानना चाहता हूँ, फोन काटिए। मैं जाना, जब पहला आपने वोट डाला था, अब तो ईवीएम की मशीन है, ईवीएम पर भरोसा है आपको। ना, भरोसा तो जब पूरे देश है ही भरोसा, तो हमें भी भरोसा है। अच्छा, जो आपने पहला जब वोट डाला होगा, तब क्या मतदान की क्या होती स्थिति, क्या होती थी ना, जब तो मोहर लगानी पड़ेगी ना, लेकिन अब तो ईवीएम का मतलब वो इलेक्ट्रिक मशीन। हाँ, आप कुछ बताना चाहेंगे। लोकसभा के चुनाव में युवाओं की बहुत बड़ी भूमिका रहती है। इस बार बहुत बड़ा मत प्रतिशत युवाओं का रहेगा। युवाओं के लिए क्या सरकार की तरफ से जो पार्टियां हैं उनकी तरफ से मैनिफेस्टो में युवाओं के लिए क्या क्या ये होने चाहिए। सर, लोकसभा में तो हम बाद में जाएंगे। हमें आप जैसे आप पहले पूछ रहे थे कि इनेलो सरकार में और विधानसभा सीट से हमने कीहर सिंह रावत को यहाँ से चौधरी रामजीलाल डागर के इशारे से कंप्लीट 100% वोट डालकर उनको यहाँ से क्लियर करके निकाला था। अपना भुडेर मंडल शुरुआत से लेके करुआ के चांदपुर गांव से और मानपुर गांव तक हमने पूरी जिम्मेवारी अपनी निभाई थी, और जो चौधरी रामजीलाल डागर ने किया वो पूरा कंप्लीट 100% किया और उनको जिता के हमने उनके कैंडिडेट को पार किया। इस बार हम चौधरी रामजीलाल डागर पूर्व विधायक, उनके बेटे प्रवीण डागर को बीजेपी की तरफ से उसको अपना हम एमएलए बनाना चाहते हैं। अगर उनको टिकट मिल जाती है तो 100% हम उनको साथ देंगे और इलाका चौधरी रामजीलाल डागर के हिसाब से कंप्लीट पार उतर जाएगा। मैंने आपसे लोकसभा का पूछा था, आपने विधानसभा का बता दिया। सर, आने वाले 6 महीने के बाद दे दीजिएगा। आने वाले 6 महीने बाद ये बात कीजिएगा, अच्छी बात है। लोकसभा चुनाव में मैंने आपसे पूछा था, युवाओं के लिए कौन सी पार्टी के ध्येय आपको अच्छे लगते हैं, युवाओं के लिए क्या होना चाहिए। युवाओं के लिए जैसे अभी पहले चल रहा था, नौकरियां शिक्षित युवाओं के लिए बिल्कुल निष्पक्ष इसी प्रकार से दी जाएं, कोई रिश्वतखोरी और सिफारिश ना की जाए। छत्तीस बरादरी के लिए ये सबसे बड़ा मेन मुद्दा है।
और इसी से हम खुश हैं। देश की उन्नति और तरक्की तभी हो सकती है जब हमें ये नौकरियां बिना सिफारिश और बिना रिश्वतखोरी के दी जाएगी। प्लस जो काम बीजेपी सरकार कर रही है, मोदी जी कर रहे हैं, वो इसी प्रकार से करते रहें। उनको हम बहुत बहुत शुक्रिया करते हैं अपनी तरफ से, और यही सरकार को हम चाहते हैं बार बार। चुनाव में अक्सर क्षेत्रवाद, भाई भतीजावाद चलता है। क्या आप मानते हैं कि ये चुनाव की परंपरा के अनुकूल नहीं है? हाँ जी, अनुकूल नहीं है जी। और भ्रष्टाचार मतलब कि मोदी सरकार में कम हुआ है जी। और यहाँ पे मोदी और जो अब फिलहाल जो वो है लोकसभा सांसद कृष्ण पाल गुर्जर, वो तो यहाँ पे कम आते हैं जी वैसे तो, लेकिन मोदी के काम से सब खुश हैं और मोदी को वोट दे रहे हैं। चलिए, उन्होंने कहा जी कृष्ण पाल गुर्जर सांसद नहीं आते हैं, कम आते हैं, लेकिन फिर भी नाराजगी है, लेकिन फिर वोट मोदी को देंगे। आपकी इच्छा आपके साथ है। आप बताएंगे कि जो इस बार का जो चुनावी मुद्दा रहेगा, फरीदाबाद और पलवल को मिलाकर कौन से मुद्दे हावी रहेंगे? ज़्यादा तो बेरोजगारी को कम करने का मुद्दा है सबसे पहले तो युवाओं के लिए। दूसरा, चिकित्सा प्रणाली हमारी सुदृढ़ हो, अच्छी हो, काफ़ी अच्छी हद तक की है। और युवाओं का 60-70% प्रतिशत वोट सरकार के फेवर गवर्नमेंट के बनाने में बहुत अहम भूमिका निभाता है। बस ज़्यादा से ज़्यादा तो बेरोजगारी खत्म होनी चाहिए, अच्छे विकल्प होने चाहिए शिक्षा के, अच्छी रणनीति हो सरकार की युवाओं के लिए, अच्छी सोच हो, साफ शुद्ध वातावरण हो, यही युवाओं को। जैसे कांग्रेस ने कहा कि हर साल हम 20 लाख युवाओं को रोजगार देंगे अगले मार्च तक, और 72,000 रुपये साल का देंगे, 6,000 पर महीने। क्या आप उनके मैनिफेस्टो से सहमत हैं? आप? नहीं, मैं सहमत नहीं हूँ। ये कांग्रेस का 60-70 साल का पुराना झूठ का पुलिंदा है। सदा कांग्रेस झूठ बोलती आई है और देश को खा गई कांग्रेस उखाड़ के। मोदी सरकार से हम खुश हैं। युवाओं के बारे में भी, स्वास्थ्य प्रणाली, बुजुर्ग, महिलाएं, जितने भी हमारे क्षेत्र में समस्याएं, सब के बारे में बहुत ही अच्छी पहल है बीजेपी की। हम खुश हैं। और हमारा इलाका तो यहाँ से बीजेपी ही के सांसद को ही ज्यादा से ज्यादा मतों से जिताकर भेजेगा। हमारा बुढेर मंडल है, कम से कम 50 गांव हमारे बुढेर मंडल में लगते हैं, जो बाबूजी रामजीलाल डागर अभी नए सबसे पहले बीजेपी पार्टी में ज्वाइन हुए हैं, माननीय कृष्ण पाल गुर्जर जी के उससे। और उनका इशारा पूर्ण बीजेपी को जिताकर यहाँ से भेजना है। कम से कम 30-40 हजार वोटों से, हाथी हल्के से बीजेपी को जिताकर भेजना। आपका शुभ नाम? मेरा नाम मुकेश डागर, एडवोकेट। मुकेश जी, कहने में जो बुढेर पाल की तरफ से अक्सर मांग उठती रही है, पहले भी और अब भी, कि बुढेर का विधायक होना चाहिए, है? तो आपकी तरफ से कोई डिमांड है? बिल्कुल डिमांड है। हमारा 40 साल से हमारा क्षेत्र वंचित है, विधायक की कमी है। विधायक की हमारे पास कम से कम 50,000 वोट हैं हमारे बुढेर मंडल के पास, और आज तक हर पार्टी ने हमें टिकट से वंचित किया है। हमारे पास बहुत बड़ी तादाद में वोट हैं, युवा हैं और पैसा है, हर कुछ से हमारे पास संपन्न है। और हम एक विधायक अब की बार अपना देखना चाहते हैं, और वो भी डागरपाल से। और बाबूजी रामजीलाल डागर के सुपुत्र प्रवीण डागर जी हैं, जो बहुत अच्छा सामाजिक वर्कर हैं हर प्रकार से। हम चाहते हैं कि उनको एक बार पार्टी मौका दे और वो विधायक बने। हमारा सपना एक ही है बस। भ्रष्टाचार का मुद्दा पिछले चुनाव में बहुत बड़ा हावी रहा था, क्या इस बार भ्रष्टाचार का मुद्दा हावी नहीं है? क्यों नहीं है? नहीं, हम मुद्दा की तना के, हमें सिर्फ परवीन के पीछे ये गांव जो 50,000 वोट है, ये परवीन के पीछे है। जहाँ परवीन के वहाँ पड़ेंगी। तो हम तो इस बात चाहते हैं कब परवीन टिकट मिले, परवीन हम विजय करके लावे। अभी तो लोकसभा के चुनाव है। लोकसभा में भी हम जोर लगाएंगे। सभी जब 50,000 हम अपनी ने लेके बैठे थे, सब कृष्ण पाल की देंगे ना। बिल्कुल बिल्कुल। एक बार करो। हाँ जी, हाँ, क्या कहना चाह रहे हैं आप? सर जी, हम लोकसभा का जो मुद्दा है उसको चौधरी रामजीलाल डागर की वजह से ही हम उसके पीछे हैं। विधानसभा चुनाव की अभी से तैयारी कर ली है डागरपाल ने। आने वाले समय में डागरपाल का रुख किस प्रकार से रहेगा, किस पार्टी के लिए टिकट, कौन सी पार्टी के लिए टिकट मांगेंगे और किस व्यक्ति के लिए मांगेंगे, हमें उस चीज़ से अभी कोई लेना देना नहीं है। लेकिन फिर भी मंडकोला के लोगों ने अपनी समस्याओं को सामने रखा। मैं पलवल से सतीश भूटानी।